अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यह है डिस्कवर 150cc बाइक। इसका इंजन देखिए नीचे उतार रहे हैं और क्या हुआ इंजन में, क्यों उतार रहे हैं, चलिए आपको दिखाते हैं। तो ये आप देख सकते हैं, ये किक रचिट और ये चेम्बर में लगा हुआ है। इसको देख सकते हैं, ये किक रचिट है। इसका किक गुटका को किक स्लिप कर रहा था तो इसको वेल्डिंग करा दिया कस्टमर ने। और अभी इसका प्रॉब्लम क्या हुआ था, इंजन में आवाज़ आ रहा था और इसका क्लच प्लेट भी डाउन हो गया। किक स्लिप कर रहा था, किक जैसे मार रहे थे तो किक स्लिप कर रहा था। तो क्लच प्लेट जब डाउन रहेगा तो किक स्लिप करेगा और इंजन का साउंड भी बहुत ख़राब था। तो हम इसका जो है क्लच कवर खोले तो एक किक गुट का तो नहीं निकल पाया, तो इसका पूरा असेंबली खोल लिया और इंजन का अंदर दिखाते हैं जो आवाज़ आ रहा था, क्या कारण से आ रहा था और क्या क्या इसका अंदर है वो दिखाते हैं। तो ये अब देख सकते हैं दोस्तों, ये है टाइमिंग चेन का पैड जो इस तरफ में लगा हुआ था, इस अंदर होता है। ये पूरा घिस गया है, टाइमिंग चेन भी ख़राब है, ढीला है, तो इसमें लग के देख सकते हैं आप। ये तो टेंशनर खुला हुआ है, इसके लिए ज़्यादा हिल रहा है, बट टाइमिंग चेन इसका ख़राब है। टाइमिंग चेन में ज़्यादा आवाज़ कर रहा था, तो इसके कारण से ये लग के घिस गया है। देख सकते हैं घिस गया है और कट के नीचे आ गया। और सबसे बड़ी जो इसका प्रॉब्लम हुआ है, ये आप देख सकते हैं, जहाँ से किक रैचेट लगा हुआ होता है ये क्रैक है अंदर से, क्रैक है। तो ये जो है आपको ये गियर में टच हो रहा था, ये वाला पिनियन जो है इसमें टच हो रहा था तो आवाज़ करता था बहुत इंजन में। तो हमने इसका जो रीजन है खोलने का, इसका जो पहले बात तो आवाज़ कर रहा था बहुत इंजन में, इसके लिए खोले। और दूसरी बात जो इसका क्लच प्लेट, ये देख सकते हैं आप, क्लच प्लेट पूरा इसका घिस गया है, तो किक जो है स्लिप हो रहा था। तो इंजन का जो अभी हम नीचे उतार रहे हैं, इसका खोलेंगे, पूरा पार्ट खोलना पड़ेगा, क्योंकि ये जो टूटा है ये चेम्बर को चेंज करेंगे तो इसको अच्छा से बैठा के इसको एलुमिनियम वेल्डिंग होता है, वेल्डिंग कराएंगे। अगर नया मिल जाता तो नया लगाएंगे, नहीं तो वेल्डिंग कराएंगे। देखिए टूट गया है, इसको तो पूरा इंजन खोलना ही पड़ेगा। तो इसका टाइमिंग चेंज कर देंगे और टाइमिंग पैड को भी चेंज करेंगे, क्लच प्लेट चेंज करेंगे और इस पर ढलाई करेंगे। तो दोस्तों अभी वीडियो में बस इतना ही। अब नेक्स्ट वीडियो में जो इंजन का फिटिंग करेंगे, कैसे वेल्डिंग करके लाए, आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखा देंगे। अभी के लिए इतना ही दोस्तों।